अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार दोस्तों, क्या हाल है? सब ठीक है, खैरियत से होंगे। दोस्तों एक टोयोटा यारिस है, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही कहते हैं। लेकिन गैराज पे बिछाए थे हम लोग, गैराज पे बिछा के चेक करे, फ्यूल पंप भी चेंज किए तो जो है ना गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। अभी फ़िलहाल मेरे को फ़ोन किया दोस्त मेरा, तो अभी वो गाड़ी लेके आ रहा है टोयोटा यारिस। वजह क्या है देखेंगे स्कैनर लगा के, उसके बाद डिटेल में बताते हैं गाड़ी क्यों स्टार्ट नहीं होती अक्सर गाड़ियाँ हैं। ठीक है, चलिए दोस्तों चलते हैं गाड़ी के पास। तो ये गाड़ी है टोयोटा यारिस, तो क्यों स्टार्ट नहीं हो रही है देखना पड़ेगा। सबसे पहले कंप्यूटर लगाएंगे तो देख सकते हैं आप, धूप के लिए जो ना ये डैशबोर्ड नहीं ख़राब होने के लगते हैं। तो स्कैनर तो मैं ले लिया, ठीक है, इसको लूँगा और यहाँ पर इसका पिन लगाऊंगा। चालू करते हैं स्कैनर को। चाबी मिल रही नहीं, गाड़ी तो स्टार्ट हो रही, बंद हो जा रही, तो देखेंगे। तो स्कैनर भी चालू है, जब तक रेडी होता स्कैनर थोड़ा सा देख लेंगे वजह क्या है। गाड़ी का आईना उतारेंगे। सबसे पहले फ्यूल पंप देखेंगे। पेट्रोल आ रहा नहीं आ रहा, इधर से देखिए, इधर से दिखेगा ज़बरदस्त आ रहा पेट्रोल। पेट्रोल तो खतरनाक आ रहा, पेट्रोल तो आ रहा है। फ्यूज़ भी बराबर दिख रहे हैं। तो ये रहा टोयोटा। ऑटो पे करेंगे। यार से NCB 15 है, NCB है। ये थोड़ा सा NCB 15 है, NCB 15, क्योंकि NCB 15 ये देख रहे हो ना, अदर्स विदाउट स्मार्ट की है। हम लोग को चाहिए कंट्रोल यूनिट का ट्रबल कोड्स। तो इतने सारे हैं, समझ में नहीं आ रहा, डिलीट करके देखते हैं।
चलो स्टार्ट कर दे। चलो पेट्रोल में अक्सर ये दो चीज़ हो सकता है, या तो कॉइल ख़राब होने की हो सकता, दूसरा या तो कंप्यूटर ख़राब होने की वजह से। ठीक है, ABCD। देखो, A कॉइल, B कॉइल, C कॉइल, D कॉइल। तो आपने देखा स्कैनर लगाया था तो इग्निशन कॉइल ABCD आ रहा। तो अक्सर ये होता है कि कॉइल्स ख़राब होने की वजह से भी हो सकता है, और दूसरा क्या बोलते हैं, कंप्यूटर ख़राब होने की वजह हो सकता है, ECM यानी ख़राब होने की वजह हो सकता है। तो जो ना इसको मैं ऑलरेडी ले चुका हूँ, तो सबसे पहले चेक करेंगे, डायग्नोस कर चुका हूँ मैं, रिपोर्ट बना के कस्टमर को बताएंगे, तो अप्रूवल मिलेगा तो करेंगे। ठीक है, कस्टमर बड़ा दोस्त है मेरा, मारेगा पकड़ के मेरे को। चलो देखते हैं क्या होता है। तो कॉइल भी और वायरिंग चेक करना पड़ेगा, क्योंकि जो है ना कंप्यूटर उठने की वजह जो है ना कॉइल्स और वायरिंग बता रहा था, तो वायरिंग जो है ना पूरा बराबर से देख कर ना गाड़ी तो स्टार्ट हो जाती, बाद में फिर कंप्यूटर उड़ जाता। तो अक्सर कॉइल और वायर की वजह से ये देख सकते हैं आप। तो चलो पहले एक बार दिखा रहा हूँ आपको मैं, ऐसा रहता बोल के। ठीक है, ये कॉइल्स है, चारों कॉइल हैं। चलो अंदर चलते हैं, कंप्यूटर लगाते हैं। इसको तो गाड़ी के अंदर डैशबोर्ड में यहाँ है, तो खोलते खुद बताया नहीं था आपको मैं। तो ये रहा कंप्यूटर, रहा इसका कंप्यूटर गाड़ी के अंदर। बिल्कुल जो है ना, एक बार देख सकते हैं आप इसको। तो अगर होल्डर सही नहीं इसका नहीं है बोल तो लगेगा नहीं। ठीक है, लग गया है। तो चलिए बिस्मिल्लाह बोल के गाड़ी स्टार्ट करके देखते हैं। ये कॉइल्स भी चेंज किया मैं। ठीक है, एक्स्ट्रा कॉइल्स भी लेके आया था मैं, देख सकते हैं आप, क्योंकि कस्टमर बहुत समझता है, बोले तो समझ में आता नहीं। तो चलो गाड़ी सेल्फ मार के देखते हैं। तो देख सकते हैं आप, गाड़ी तो चालू हो गई है अल्हम्दुलिल्लाह से। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह से गाड़ी चालू हो गई, तो कोई भी फॉल्ट नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह फ़िलहाल। तो देख सकते हैं, देखो ये पूरा फ्यूज़ भी चल गया था, फ्यूज़ बॉक्स इधर भी आता है, ECM का फ्यूज़ बॉक्स, सॉरी फ्यूज़ बॉक्स इधर आता है। दो टाइप के फ्यूज़ बॉक्स, एक बोनेट के अंदर आता है, एक इधर आता है। तो जो यहाँ देख सकते हैं आप, यहाँ का फ्यूज़ बॉक्स इधर है, तो इधर का ये भी कवर लगा देते हैं इसको। तो मेरी तबीयत सही नहीं है, इसीलिए जो है आपको मैं बता नहीं सका। तो फिर और एक बार गाड़ी बंद करते हैं, फिर चालू करते हैं। फिर बंद करते हैं, फिर चालू करते हैं। ठीक है, तो एक बार कंप्यूटर लगा के चेक कर लेते हैं, ताकि फिर कोई कोड वोड है या नहीं है बोल के, तो फिर इसके हिसाब से ये वायरिंग को जो है ना टेप मार दे के गाड़ी को लगा देंगे। तो कॉइलों को भी बोल्ट लगा देंगे, वायरिंग को टेप मार देंगे अच्छे तरीके से, तो ताकि जो है ना कोई शॉर्ट ना हो। तो अक्सर ये क्यों ख़राब होता है, ठीक है, क्यों ख़राब होता है कंप्यूटर बोले तो, कॉइल जो है ना, अगर कॉइल सेम नहीं है, ये देख सकते हैं आप, इसका कॉइल सेम है, इसका कॉइल सेम है, इसका कॉइल देख रहे हो सेम है,
ये देख रहे हो बोल्टों के साथ, यानी फ्रीक्वेंसी अगर सही नहीं है, फ्रीक्वेंसी अगर कॉइलों का सही नहीं है तो कंप्यूटर को सिग्नल जो पहुंचाने वाला रहता है ना, तो कंप्यूटर सीधा उड़ जाता है, इसी मुड़ जाता है। या वायरिंग अगर इस तरह से देख रहे हैं आप, देखो इस तरीके से देख रहे हैं आप, तो वायरिंग ऐसा भी रहा तो जो है ना इसी मुड़ने के चांसेस ज़्यादा है। तो आप देखते रहें, मैं इंशाल्लाह ख़त्म करके जो है ना फिर गाड़ी को चेक करेंगे हम लोग, ठीक है, सही तरीके से। और स्कैनर लगाएंगे, स्कैनर लगा के भी चेक करेंगे, ठीक है, स्कैनर लगा के चेक करेंगे कुछ कोड वोड है क्या, उसके हिसाब से गाड़ी सही होते ही गाड़ी दे देंगे, डिलीवरी कर देंगे गाड़ी। चलिए देखते हैं, स्कैनर लगेंगे पहले। पहले सिलेंडर काम कर रहे हैं, चेक कर लेंगे, काम कर रहा, काम कर रहा, काम कर रहा, काम कर रहा। तो आप देख सकते हैं कार सिलेंडर भी काम कर रहे हैं। तो थोड़ा सा पानी भी चेक कर लेते हैं, पानी भी है गाड़ी के अंदर। तो बोल्ट लगा देते हैं, बार बार सरका कर पीछे बोल्टा लगा देके कंप्यूटर चेक करेंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं पहले। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कोई कोड नहीं है, फिर भी एक बार एस्केप करके, फिर भी एक बार, ठीक है, गाड़ी को बंद करके, रेस करके, फिर बंद करके, चाबी ऑन करके, फिर एक बार रीड कोड्स मारूंगा मैं, देखिए कोई कोड नहीं, यानी कंप्यूटर का प्रॉब्लम था, कंप्यूटर का प्रॉब्लम सॉल्व हो गया, तो कोड भी चला गया, ठीक है। तो चलिए मैं आपको फिर आगे से बताऊंगा इसको कैसा जो है ना कंप्यूटर ख़राब होगा और नॉर्मली कॉइल ख़राब है तो कैसा डिफरेंसेस रहता है, उस चीज़ को मैं बता दूंगा आपको मैं, ठीक है। हाँ दोस्तों, तो मैं बोला था मैं आपको वीडियो में, तो वजह जो होने की वजह जो है ना, अक्सर वायरिंग शॉर्ट होने की वजह से वायरिंग शॉर्ट हो जाती है, एक दूसरे को वायर जाके टच हो जाती है, उसके बाद रॉन्ग सिग्नल भेजता है, सीधा ECM IC उड़ जाता है, ठीक है। और दूसरा आके स्पार्क प्लग की वजह से भी हो सकता है, क्योंकि फ्रीक्वेंसी अगर कोई स्पार्क प्लग का सही नहीं है तो जो है ना रॉन्ग सिग्नल भेजता है, भेजने की वजह से जो है ना वो भी उड़ जाता है। और थर्ड आके कॉइल भी अगर सही नहीं है तो कॉइल का जो वजह से भी उड़ जाता है। स्टार्ट होती गाड़ी आपकी, मगर थोड़े दिन दो तीन दिन के बाद या 4 दिन के बाद फिर इसी में उड़ जाता है, ठीक है। ये चीज़ें हैं, वो सेम बताते ABCD इग्निशन कॉइल बोल के बताता है, ठीक है, ABCD, तो चारों एक साथ बता रहा तो समझो हो गया काम तमाम। तो देखते रहिए वीडियो, प्लीज़। आप लोग आते हैं देखते हैं वीडियो मेरा, सब्सक्राइब नहीं करते प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए और लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।